पिजन, पिजन को हिंदी में कबूतर कहते हैं। कॉक, कॉक को हिंदी में मुर्गा कहते हैं। स्वान, स्वान को हिंदी में हंस कहते हैं। कुकू, कुकू को हिंदी में कोयल कहते हैं। नाइटिंगल, नाइटिंगल को हिंदी में बुलबुल कहते हैं। पैरॉट, पैरॉट को हिंदी में तोता कहते हैं। पीकॉक, पीकॉक को हिंदी में मोर कहते हैं। डक, डक को हिंदी में बत्तख कहते हैं। हैन, हैन को हिंदी में मुर्गी कहते हैं। हक, हक को हिंदी में बाज कहते हैं। एगल, एगल को हिंदी में चिल कहते हैं। क्रो, क्रो को हिंदी में कौवा कहते हैं। स्पारो, स्पारो को हिंदी में गौरैया कहते हैं। बेलचर, बेलचर को हिंदी में गिद्ध कहते हैं। अस्ट्रीज, अस्ट्रीज को हिंदी में शुतुरमुर्ग कहते हैं। क्रेन, क्रेन को हिंदी में सारस कहते हैं। किंगफिशर, किंगफिशर को हिंदी में रामचिरैया कहते हैं। पर्ट्रिज, पर्ट्रिज को हिंदी में तितर कहते हैं। स्ट्रॉक, स्ट्रॉक को हिंदी में बगुला कहते हैं। क्वेल, क्वेल को हिंदी में बटेर कहते हैं।